सबसे पहले तो बहुत दिनों के बाद बारिश हो रही है, तो सबसे पहले कमेंट में लिख देना कि बारिश को नज़र ना दें। तो इसी मौसम का आनंद लेने के लिए आज हम कुछ ऐसा बनाने वाले हैं कि उसे खाने के बाद आपको इस मौसम का बहुत ही बढ़िया आनंद मिलने वाला है। तो चलो वक्त गवाए बिना शुरू करते हैं।